नमस्ते प्रणाम हो भैया। अरे वो खुशखबरी सुने में आई लगी बाबा दिले बड़ा हमनी का मुख्यमंत्री मान्य श्री आदित्यनाथ योगी जी शिक्षा मित्रन का तनख्वाह 10,000 से बढ़ा के 18,000 और अनुदेशक का सैलरी 17,000 कर दिले बड़ा। तब हमके ये पूछे के रहा भैया कि होली तोहफा कि चुनावी तोहफा। अगर अनुदेशक और शिक्षा मित्र का सैलरी बढ़ गई तो थोड़ा सा आंगनबाड़ी भी और आशा बहनन पर भी ध्यान दिया जा। खास करके आशा बहनन भी कितना दिन से संघर्ष करते। हम तो चाहब कि बाबा कुछ उन्होंने पे ध्यान दें